إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی مشہور چھوٹی سی حدیث ہے آپ کا ارشاد ہے کہ بیت لا تمر فیہ جیاع اہلہ بیت لا تمر فیہ جیاع اہلہ جس کا معنی اردو میں یہ ہوتا ہے کہ ایسا گھر جس میں کھجور نہیں ہے بیت لا تمر فیہ ایسا گھر جس میں کھجور نہیں ہے جیاع اہلہ تو سمجھو کہ اس کے گھر والے بھوکے ہیں جیا ان اہلو ہو یہ چھوٹی سی حدیث ہے کہ بیت لا تمر فیہ جیا ان اہلو ہو یہ چھوٹی سی حدیث میرے بھائیوں جس کا بہت سیدھا سادھا اور بڑا آسان سا ترجمہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ایسا گھر جس میں کھجور نہیں ہے تو اس گھر والے بھوکے ہیں آج کے اس خطبے میں کوشش میرے بھائیوں یہی کی جائے گی اس حدیث کی روشنی میں کہ کھجور کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کریں اور اس سلسلے میں جو اسلامی کلچر ہے اسلامی تہذیب ہے اسلامی احکام جو اس سے تعلق رکھتے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کریں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کس طرح سے کھجور سے متعلق جو بھی احکام تھے جو چیزیں تھیں اور جو رواج تھا جو سنتیں تھیں جو طریقہ تھا وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے اس خطبے میں پیش کرنے کی کوشش کریں تو سب سے پہلے یہ حدیث بیت لا تمر فیہ جیاع اہلہ کہ ایسا گھر جس میں کھجور نہیں ہے تو اس گھر والے بھوکے ہیں اس گھر والے بھوکے ہیں آپ نے یہ کہا عام طریقے سے حدیث کی شرح لکھنے والوں نے یہ بات ذکر کی ہے کہ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ کھجور اس زمانے کی اصل غذا تھی اور مکہ مدینے حجاز کا پورا علاقہ حجاز ہی نہیں بلکہ نجد کا پورا ایریا حجاز کا علاقہ یہ سارے کے سارے علاقے اتنی کثرت سے یہاں کھجور کی پیداوار تھی کہ لوگوں کے گھروں میں اس کی بڑی فراوانی ہوتی تھی لوگوں کے گھروں میں یہ چیز ہوتی تھی عام طریقے سے تو اگر کوئی ایسا گھر ہے جس میں کھجور بھی نہیں ہے تو سمجھو کہ وہ گھر کیا ہے اس گھر کے لوگ بھوکے ہیں کیونکہ یہی تو اصل چیز تھی جو ان کے یہاں بڑی کثرت سے پائی جاتی تھی اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس گھر والے اس گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے وہ بھوکے ہیں ان کی مدد کی جائے لیکن ظاہر سی بات ہے کہ کسی کے گھر میں بھی کھانے پینے کی کوئی چیز نہ ہو تو گھر کے لوگ تو بھوکے ہی رہیں گے
उस चीज को इस तरह से पेश करने की क्या जरूरत है। जैसे हमारा ये जो है माहौल, हमारा ये जमाना और हमारे घरों की बात अगर मैं करूं, तो अगर खाने पीने की कोई चीज घर में नहीं है, या जो आम तरीके से लोग खाने में यूज करते हैं चावल है, चावल भी घर में नहीं है, तो कोई भी समझेगा कि जो है उस घर के लोग भूखे ही रहेंगे, वहां फाका मस्ती होगी, वहां खाने के लिए कुछ नहीं होगा, तो कोई भी बात समझ सकता है। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात खास तरीके से जिक्र क्यों की है कि अगर घर में खजूर नहीं है तो घर वाले भूखे हैं, जिक्र क्यों किया आपने? तो आज से तकरीबन 12 साल पहले की बात है ये कि रियाज का जो मशहूर वहां का न्यूज़पेपर है अर-रियाद अरबी में, उस जो है न्यूज़पेपर में एक खबर ये आई थी, खबर नहीं बल्कि एक रिसर्च कह लीजिए, जो कि वही हायल की यूनिवर्सिटी के एक मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर कह लीजिए डॉक्टर जो है, उन्होंने ये बात जिक्र की थी, मुस्लिम डॉक्टर, उन्होंने ये बात उसमें जिक्र की। उनका एक जो है आर्टिकल छपा हुआ था, उस आर्टिकल में ये बात लिखी थी इस हदीस के ताल्लुक से कि खजूर के अंदर इतनी गिजाइत रखी है अल्लाह तबारक व तआला, इतनी गिजाइत रखी है उसके अंदर कि अगर कोई खजूर नहीं खाता है तो समझ लो कि वो जो है एक तरह से भूखा है। अगर दूसरी चीजों में भी है गिजाइत, ये मतलब नहीं होता है इसका कि दूसरी चीजों में नहीं है, लेकिन उस माहौल में लोगों को ज्यादा जो चीज मिलती थी वो खजूर मिलती थी, तो खजूर अगर कोई नहीं खाता है तो समझ लो कि सारी जो गिजाई अज्जा होते हैं, जो अनासिर होते हैं, जिसकी जरूरत जिस्म को होती है, वो सारी चीजें उसे नहीं मिलेंगी, तो उसका जिस्म भूखा है, उसे अभी गिजा चाहिए। लेकिन अगर खजूर खा लेता है तो समझ लो कि उसके जिस्म की गिजाइत, जो गिजाई जरूरत है, वो सब पूरी हो जाती है। मैंने इस सिलसिले में बहुत से डॉक्टरों के ताल्लुक से जो है उसके बाद थोड़ा जो है तहकीक किया कि डॉक्टर लोग खजूर के ताल्लुक से क्या कहते हैं, तो ये बात तकरीबन सारे डॉक्टरों के यहां मिली कि इंसानी जिस्म की जो जरूरियात हैं, वो कैल्शियम, पोटाशियम और पता नहीं क्या क्या, वो सारी चीजें जो है वो जिक्र करते हैं। कभी भी आप भी जो है उसे देख लीजिए कि जो जिस्म की जरूरत है, इंसान की जिस्म की जरूरत है, वो सारी चीजें खजूर के अंदर पाई जाती है। और इस सारे डॉक्टर ये बात कहते हैं, यानी ऐसा नहीं है कि मुसलमान है तो ये बात कह रहा है, हमने बहुत सारे गैर मुस्लिम डॉक्टरों की भी बातें सुनी इसके बारे में, तो सब कहते हैं कि खजूर के अंदर ये चीजें पाई जाती हैं। हदीस में तो हम पढ़ते रहते हैं मेरे भाइयों कि जगह जगह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के बारे में बात करते, खजूर के बारे में आप भी बहुत सुनते रहते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर से इफ्तार करते थे, जब ईद की नमाज के लिए निकलते थे तो खजूर खा करके जाते थे, और ताकदद में आप खजूर इस्तेमाल किया करते थे। ये आप जो है बार बार सुनते रहते हैं इस तरह की बातें, ये भी आपने जो है सुना होगा, ये हदीस भी सुनी होगी कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी कहा है कि अगर कोई सुबह सुबह 7 दाने, यानी खजूर, अजवा खजूर खास तरीके से, उसके 7 दाने सुबह सुबह खा लेता है तो वो जहर और सहर यानी जादू के असर से महफूज रहेगा। ये भी हदीस है, सही हदीस है ये सब की सब। और ये बात तो है ही बिल्कुल कि हर वक्त हर मौसम में खजूर वो लोग कसरत से इस्तेमाल करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक कहा है, और यहां तक ये हुक्म मेरे भाइयों आया हुआ है कि जो ताजा ताजा खजूर दरख्तों में आते थे, बिल्कुल ताजा पके हुए खजूर जिसे रोतब कहा जाता है, एक तो हम तमर अरबी में कहते हैं, जो खजूर आम तरीके से हम इस्तेमाल करते हैं उसे अरबी में तमरून कहा जाता है,
और एक होता है रुतब, कहते हैं ये ताजा खजूर जो दरख्तों से पकने के बाद जो खजूर तैयार खजूर होता है उसे कहा जाता है रुतब, सूखने के बाद फिर उसी को तमर कहा जाता है। तो ये जो हम खजूर इस्तेमाल करते हैं ज्यादा ये सूखे हुए खजूर होते हैं, लेकिन जो दरख्तों से रुतब जो है ये ताजा ताजा खजूर, इसकी अपनी अहमियत है, इसके अंदर गिजाइत और ज्यादा पाई जाती है। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका तरीका यह था कि जब आप रोजा रखे हुए होते तो इफ्तार करना होता तो रुतब मिल जाए तो आप रुतब पहले खा लेते थे, अगर रुतब ना मिले तो खजूर यानी सूखा हुआ, वही खजूर सूखा हुआ उसे इस्तेमाल कर लेते थे। तो हम तो ये समझते हैं कि ये सुन्नत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, ये सारी चीजें अपनी जगह पर सही हैं मेरे भाई। लेकिन इसका एक पहलू ये भी है, मेडिकल पहलू, कि इसमें बड़ी गिजाइयत पाई जाती है। डॉक्टरों की बातें पढ़ के देखिए, मैंने ये सारी चीजें पढ़ी तो मुझे ये मालूम हुआ कि इफ्तार के वक्त में जब आदमी खजूर खा लेता है तो जो भूखा था वो आदमी, अब उसके जिस्म को जो ताकत की जरूरत थी खजूर के जरिए से ये फौरन जो है पूरी हो जाती है। खजूर में इतनी गिजाई जो है चीजें पाई जाती है कि ये जरूरत उसकी पूरी हो जाती है। सुबह के वक्त में खजूर खा लिया, रात भर भूखे थे, जिस्म को ताकत की जरूरत थी तो सुबह सुबह खजूर खा लिया, वो ताकत जो है उसकी पूरी होती है। इसका पहलू एक ये भी है। इसी तरीके से सहरी के बारे में भी बातें ये आती हैं कि चंद खजूर के दाने खा करके वही सहरी में रोजा रख लिया करते थे। ये सब जो है खजूर के अंदर पाई जाने वाली गिजाई जो है ताकत, ये जो है गिजाइयत, उसका भी जो है एक हिस्सा है मेरे भाई। ये आज के खुतबे में मैं इसे बयान करना चाहता हूं। ऐसा भी हुआ है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, इस बात को खास तरीके से नोट कर लीजिए कि खाने के लिए कुछ नहीं होता था सिवाय खजूर के, तो किस तरीके से लोग खजूर पर जो है गुजारा कर लेते। गर्मी के मौसम में खजूर की एक तासीर क्या है, यह बहुत गर्म चीज है, तो गर्मी के मौसम में ऐसा होता कि कोई शख्स ये सोचे कि गर्मी के मौसम में पहले से ही गर्मी है, खजूर इतनी गर्म चीज कैसे यूज करे। बस डॉक्टरों को हमने सुना तो कहा ज्यादा सर्दी के मौसम में इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि ये खजूर बड़ा गर्म होता है, ये गर्म जो है चीज है, इसकी तासीर गर्म है तो गर्मी के मौसम में इसका नुकसान हो सकता है। जब हम हदीसें पढ़ते हैं मेरे भाइयों, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गर्मी में भी खजूर यूज करते थे, इस्तेमाल करते थे, वो तो हर मौसम में करते थे, लेकिन ये चीज भी थी कि गर्मी है उसमें, इससे इनकार नहीं है, तो उसको कम करने के लिए क्या करते थे। अरबी में किस्सा लफ्ज आता है कि खजूर के साथ आप किस्सा खा लिया करते। किस्सा किसे कहते हैं, जो ये कंकड़ी हम बोलते हैं, खीरा ककड़ी जो बोलते रहते हैं उर्दू में, ये ठंडी चीजें होती हैं, अल्लाह ताला ने ये चीजें पैदा की हैं, तो खजूर के साथ ये मिला करके खा लिया करते थे। अब खजूर खाई और साथ में ये भी खा लिया तो ये ठंडी चीज है वो गर्म चीज है, फिर दोनों मिला करके जब खा, जब पेट के अंदर ये चीज जाती है तो गिजाइत भी होती है और कोई नुकसान भी नहीं होता। ये भी तरीका था एक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये बात कि आप वितर खाया करते थे जो अक्सर हदीसों में बातें आती रहती हैं, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खजूर खाते तो वितर तादाद में, जिसे आप जो है आज की जबान में जो है कहते रहते आठ जो है नंबर, ये आठ नंबर में जो है आप खाया करते थे। तो ये सिर्फ खजूर के लिए नहीं है, यानी ये सुन्नत ये तरीका सिर्फ खजूर के साथ नहीं है, बल्कि कोई भी चीज प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी जो तादाद के लिहाज से खाई जाती है
जो अदद के लिहाज से, जो क्वांटिटी के लिहाज से चीज होती है, तो आपका तरीका यह था कि आप उसे आठ नंबर में ही खाया करते थे, क्योंकि ये आठ नंबर, ये वित्र, अल्लाह ताला वित्र है। कहते थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह ताला वित्र है, वित्र को पसंद करता है, यानी वो अकेला है, और ताकदद आठ नंबर ये अल्लाह ताला को पसंद है। हमारे तहारत के जो मसले हैं, तहारत के मसाइल, हम वजू करते हैं, एक मरतबा वजू करेंगे तब भी वजू हो जाता है, यानी एक मरतबा धोएंगे हाथ को पैर को तो भी वजू हो जाता है, लेकिन अब एक मरतबा से ज्यादा करना हुआ तो तीन मरतबा करें। और भी कुछ चीजें हैं तहारत के मसाइल, अगर तीन मरतबा में पूरी सफाई हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि तीन मरतबा से ज्यादा लेकिन ताकदद का ख्याल करना, यानी आठ नंबर जो है होना चाहिए। मैयत को गुसल देते तो मैयत को गुसल देने में भी आपने ये बात कही कि तीन मरतबा उसे नहलाओ, अगर तीन मरतबा से ज्यादा जो है पानी जो है से नहलाने की जरूरत महसूस हुई तो फिर जो है वित्र नंबर होना चाहिए, यानी आठ नंबर जो है। तो ये आठ नंबर की जो बात है मेरे भाइयों, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर चीज के लिए कहा करते थे, ये खजूर के ताल्लुक से कोई खास चीज नहीं है। तो हम आठ नंबर की तरफ नहीं जाएंगे, इस बात की तरफ कि खजूर खाने को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत तरजीह भी देते थे, खुद भी खाते थे, और हर मौके पर जब कोई बात आती तो खजूर का जिक्र किया करते थे। सहाबे किराम, एक मरतबा तादाद सहाबे किराम की एक जंग के लिए जो है निकली, उस जो है मौके पर जो उनके कमांडर थे, फौजी कमांडर, वो अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, वो कहते हैं कि जब हम जंग के लिए निकले, सफर में जा रहे थे, तो घर से तोशा लेकर के लोग निकलते थे, यानी खाने के लिए, रास्ते में खाने के लिए सामान लेकर के निकलते थे, जिसे अरबी में जाद कहा जाता है। तो ये लोग जो है तोशा लेकर के निकले, अब हर आदमी के पास भी था, और अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पूरे लश्कर के लिए भी तोशा मौजूद था। वो लोग खाते रहे, रास्ते में वो खत्म हो गए उनके तोशे, आखिर में एक थैले में खजूर जो है ये बाकी रह गए। तो अब ये कहीं जल्दी खत्म ना हो जाए, परेशानी ना हो जाए, तो अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु एक एक खजूर दिया करते थे पूरे लश्कर को खाने के लिए, सिर्फ एक खजूर। ये जो है नोट करने की बात है, इसको खास तरीके से आप नोट करें। उनके दिन भर का खाना सिर्फ और सिर्फ एक खजूर, और इसी एक खजूर से उनकी ताकत जिस्म की बनी रहती थी। तो अंदाजा लगाइएगा कि ये खजूर, इसकी गिजाइत क्या है, ये जो सिर्फ एक खजूर। साहबी पूछते हैं, रावी पूछते हैं, रिवायत करने वाले जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि सिर्फ एक खजूर खा करके आप लोग रहते थे, कैसे जो एक खजूर खा कर? कहा कि हां एक खजूर, और वो भी हम कैसे खाते थे, एक खजूर मुंह में रख लेते थे, एक खजूर ऐसे ही जल्दी से निकल नहीं लिए, उसी को चूसते रहते थे, चूसते रहते थे। कभी चिंगम देखा होगा बच्चों को जो है मुंह में लिए, वैसे ही उसे मुंह में लिए रहते थे, और इस तरह से ये खजूर चूसते चूसते वो जिस्म के अंदर, पेट के अंदर ये खजूर के ये अज्जा जाते थे, और बदन को पूरी ताकत मिलती थी उससे। ये मेरे भाइयों मुजाहिदीन थे, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले, जो जा रहे थे अल्लाह के रास्ते में लड़ने के लिए। बदन को कुव्वत की जरूरत होती है, ताकत की जरूरत होती है, बहुत पावरफुल होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, और क्या खा रहे हैं, सिर्फ एक खजूर।
ये वो गिजाइत है खजूर की, वो बताना चाह रहा हूं। खजूर के अंदर वो ताकत है मेरे भाई। और सोचिए जरा थोड़ी देर के लिए, हमारे लिए कितनी इसकी बात है ये कि सिर्फ एक खजूर की बात नहीं मेरे भाइयों, उसी सफर में आगे फिर ये हुआ कि ये खजूर भी खत्म हो गए, अब खजूर भी नहीं है खाने के लिए। यानी एक दाना जो खजूर का, एक खजूर जो ये खाते थे, वो एक खजूर भी अब नहीं है उनके पास। तो खजूर की जो घुटली होती थी, वही खजूर की घुटली चूसते थे उसके बाद, उसमें उनकी जिंदगी गुजर रही थी। आज हमारे लिए मेरे भाइयों ये कितनी सोचने की बात है ये। आज कौन सा ऐसा घर होगा मेरे भाइयों जहां खाने पीने की कितनी चीजें, जो कोई एक चीज की बात नहीं कर रहा हूं, कितनी अल्लाह ताला की नेमतें मेरे भाइयों घरों में पड़ी हुई है। हमको कितना अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए, सोचिए अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है हमारे ऊपर और कितना हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ये लोग एक खजूर का दाना भी फिर नसीब नहीं होता तो खजूर की घुटलियां चूस करके रहते थे। खजूर मेरे भाइयों एक ऐसा दरख्त है जिसके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह भी हदीस है कि इस दरख्त की मिसाल ही मोमिन की मिसाल है। मोमिन की मिसाल यही है कि ये दरख्त, इसकी एक एक चीज हम इंसानों को फायदा पहुंचाती है, एक एक चीज उसकी फायदा हो। घुटली जो है ये घुटली का भी फायदा है, उसके जो पत्ते हैं, उसके जो तने हैं, उसकी एक एक चीज जो है फायदा पहुंचाती है। एक मर्तबा सहाबा से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात कही कि मोमिन की मिसाल इस खजूर के दरख्त की मिसाल है। एक मोमिन को दुनिया में ऐसे रहना चाहिए जैसे ये खजूर का दरख्त है जिसकी एक एक चीज से अल्लाह के बंदों को फायदा पहुंचता, अल्लाह की मखलूकात इससे फायदा उठाती है। एक मोमिन दुनिया में ऐसे ही कि उसकी पूरी जिंदगी लोगों के लिए एक जो है फायदे की चीज होनी चाहिए और उससे लोगों को फायदा होना चाहिए। आज बहुत जरूरत है मेरे भाइयों हमें इन अहादीस की भी, उसे सुनने की भी, उससे नसीहत लेने की भी, और उसकी रोशनी में अपने रब का शुक्रगुजार बंदा बन के रहने की। कितना भी हम शुक्र अदा करें अपने रब का कम है। कितनी नेमतें हैं घरों में। आज का गरीब से गरीब आदमी भी मेरे भाई, जो सबसे गरीब होगा मैं कह रहा हूं, उसके घरों में सिर्फ खाने का नहीं, अल्लाह ताला के कितने नेक बंदे, कितने हमारे भाई जो लोगों के घरों में बिरयानियां तक भेजते हैं और वो आराम से जो है खा रहे। कितनी बड़ी नेमत अल्लाह ताला की है और किस नेमत में हम जिंदगी बसर कर रहे हैं। कभी तसव्वुर करें कि हमारे जो असलाफ थे, ये जो सहाबे किराम थे, उन्होंने कैसे जिंदगी बसर की थी और इसके बावजूद भी वो अपने रब के कितने शुक्रगुजार थे। कहते हैं जाबिर रजी अल्लाह तआला कि आगे फिर ये हाल हो गया कि अब खजूर की घुटली भी नहीं है मेरे भाइयों, तो दरख्त के पत्ते झाड़ करके खाए। उसके बाद वो साहिल के इलाके से गुजर रहे थे, समंदर का किनारा जो बीच का एरिया होता है उससे गुजर रहे थे, तो कहते हैं कि उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इंतजाम कर दिया कि समंदर से एक बड़ी मछली जिसे अंबर कहा जाता था, हदीस में अंबर का लफ्ज आता है, बड़ी मछली अल्लाह तबारक व तआला ने जो है समंदर के किनारे फेंक दिया। समंदर को हुक्म दिया, समंदर ने जो है फेंक दिया। बाज रिवायतों में 15 दिन तक वो मछली, ये सारे सहाबा, पूरी फौज थी जो दुश्मन से मुकाबले के लिए जा रही थी, पूरी फौज ने उसका गोश्त खाया जो, और इस तरह से अल्लाह तआला ने उनके खाने का इंतजाम किया। यह बात ज़िमनन आ गई, असल मसला खजूर का था।
एक एक खजूर खा करके भी रहे तो उनको बदन की पूरी ताकत मिलती थी। आज जरूरत है मेरे भाइयों हमें कि खजूर के इस कल्चर को आप करें। ये हदीसें जो हम पेश करते हैं, ये जो सुन्नत जो हम पेश करते रहते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका था, आप खुद भी खाते थे और अपने सहाबा को हुक्म भी दिया करते थे सदका खैरात करने के लिए, तो बड़ी कसरत से लोग खजूर का ही सदका खैरात करते थे और लोगों को ये चीज मिलती थी, लोग खाते थे और हर हर मौके पर ये बात की ये सुन्नत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर खजूर खाया, इस मौके पर खजूर खाया, ये सब क्या है? ये सुन्नत, यानी एक तरह से हमें खजूर के इस कल्चर को आम करने के लिए कहा गया, ताकि ये हमारे बच्चे, उनके बदन की गिजाई जरूरत भी पूरी हो और साथ में बीमारियों से उनकी हिफाजत। एक बच्चा जब पैदा होता था प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, तो लोग लेकर के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे और आते आपके पास लेकर के, तो आप खजूर का एक दाना मुंह में लेकर के अच्छी तरह से चबा करके बच्चे के मुंह में डाल दिया करते थे। जब अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु के यहां बच्चे की पैदाइश हुई तो रावी हदीस की अनस रजी अल्लाह तआला वो कहते हैं कि कहा उनकी मां उम्मे सुलैम ने कि बच्चे को लेकर के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ। बच्चे को लेकर के, जो नवजाइदा बच्चा होता था, यानी न्यू बॉर्न जिसे आज की जबान में आप कहते हैं, न्यू बॉर्न जो है बिल्कुल, जिसके मुंह में अभी कुछ नहीं गया है, पेट तक कोई चीज नहीं पहुंची है, तो सबसे पहले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर के जाते, खजूर का दाना मुंह में लेकर के आप चबाते, अच्छी तरह से चबा करके बच्चे के मुंह में आपने डाल दिया। वो बच्चा, उसका नाम आपने अब्दुल्लाह रखा था, वो जब मुंह में डाला तो वो बच्चा जल्दी जल्दी जबान से वो खजूर जो मुंह में आपने डाला है अच्छी तरह से चबा, क्योंकि छोटा बच्चा है अभी, वो अभी सिर्फ जो है उसको चूसेगा ही, उसी हद तक उसके अंदर ताकत होती है, उससे ज्यादा जो है किसी चीज को चबा के खाने की ताकत तो नहीं होती है। उसके मुंह में जो डाला तो उस जबान से जल्दी जल्दी जो है उसे कोई चीज जैसे आप चाटते हैं तो वैसे उसने चाटना शुरू कर दिया। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वहां मौजूद अपने सहाबा से कि उन जरू इला हुब्बिल अंसार लितमर, देखो अंसार को खजूर कितना पसंद है, ये लोग कितना खजूर को पसंद करते हैं। बच्चा भी जब खजूर ये मुंह में डाला गया उसके, तो बड़े शौक से जल्दी जल्दी जबान अपनी चला रहा। ये कल्चर था मेरे भाइयों, ये तहजीब थी, इस्लामी तहजीब। आज हमारे भाइयों ने ये बात जिक्र की मुझसे कि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे खजूर खाएं, लेकिन बच्चे खजूर पसंद ही नहीं करते। ये मसला ये बड़ा है कि बच्चे खजूर पसंद नहीं करते। ये बच्चे खजूर कैसे पसंद करेंगे मेरे भाइयों? हमको जरूरत क्या है कि हम खजूर के इस कल्चर को घर में लेकर के, हम खजूर खाएंगे, हमारे बच्चे हमें खजूर खाते हुए देखेंगे और छोटे से उनकी जबान में जब ये खजूर, खजूर का ये मजा और खजूर का ये जौक जब उन्हें बचपन से होगा तो बड़े शौक से खाएंगे भी। आज कि इस खुतबे में जो बात खास तरीके से मेरे भाइयों मैं जिक्र करना चाहता हूं कि आज हमने क्या किया है कि दूसरों के कल्चर को अपनाया। आज हमारे घरों का कल्चर क्या, कल्चर ये क्या है? ये बर्गर और पिज्जा का कल्चर है, ये फास्ट फूड का कल्चर है, ये
हमने अपने बच्चों को चॉकलेट और न जाने कितनी चीजें, ये जो है चिप्स और जो है कुरकुरे, न जाने कितनी चीजें बड़े शौक से बच्चों को हम देते भी हैं, बच्चे खाते भी हैं कि हमने ये कल्चर आम किया है। ये कल्चर आया कहां से था? सारा की सारा कल्चर ये वेस्टर्न कल्चर। और अब मैंने जितने भी डॉक्टरों को सुना इस सिलसिले में, सब ये कहते हैं कि ये बीमारी, इसकी असल वजह क्या है? फास्ट फूड, ये जो है पिज्जा और बर्गर, ये जो कल्चर दुनिया में है, ये जो लोगों का लाइफ स्टाइल बन गया है, यही इन बीमारियों की असल वजह है, यही जड़ है बीमारियों की। सब डॉक्टर यही बात कहते हैं और हम सब ये बातें सुन रहे हैं, लेकिन फिर भी बच्चे क्या पसंद करते हैं? यही तो हम बच्चों को यही खिला रहे हैं। नहीं मेरे भाइयों, आज इस खुतबे के जरिए से मैं ये पैगाम आपको देना चाहता हूं कि जितना पैसा खर्च करके बच्चे के हाथ में आप चॉकलेट पकड़वाते हैं, उससे कम खर्चे में आप उसके हाथ में खजूर का एक टुकड़ा पकड़ा, एक खजूर खिलाइए उसको, ताकत भी है, भरपूर गिजाइयत है, बीमारियों से लड़ने की भरपूर जो है ताकत है इसके अंदर। बच्चा स्वस्थ भी रहेगा, यानी सेहतमंद भी रहेगा, उसके बदन में ताकत भी रहेगी और बीमारियों से महफूज रहेगा। जब छोटे से हम उसे खिलाते रहेंगे तो फिर यह मसला नहीं आएगा कि बच्चे पसंद नहीं करते। बच्चे क्यों बर्गर पसंद कर रहे हैं कि हमने छोटे से खिलाया है उनको? ये पिज्जा क्यों पसंद कर रहे हैं कि हमने बड़े शौक से खाया है और खिलाया है? ये चिप्स और दूसरी चीजें ये बच्चे क्यों पसंद कर रहे हैं कि वही माहौल है और वही समाज है, वही सोसाइटी है, वही कल्चर है, उसी के पले बड़े हैं, सबको देख रहे हैं वो खाते हुए। तो बच्चे जो दूसरों को शौक से खाते हुए देखते हैं तो उनके अंदर भी वही खाने का शौक पैदा होता है। अगर हम ऐसा करना शुरू करें कि जैसे हम दूसरी बहुत सी चीजें खरीदते हैं घर के लिए, खजूर भी इस्तेमाल करना और अपने घर में हमेशा खजूर रखना और अपने बच्चों के सामने खजूर खाते रहना, खुद हम खाते रहेंगे तो बच्चे भी हमें देख करके शौक से खाएंगे। जो बिल्कुल छोटे ही, बड़े होने के बाद की बात नहीं कर रहा, जो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों का क्या होता है कि जो देखते हैं मां बाप को खाते हुए, अपने बहन भाइयों को खाते, वो भी मांगते हैं मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, और वो भी शौक से लेते हैं, उसे खाते हैं। जब हम शौक से खाएंगे तो याद रखिए हमारे बच्चे भी हमसे सीख करके ये शौक से खाएंगे। इन तमाम चीजों के बजाय मेरे भाइयों, बच्चों में खजूर खाने की आदत डालें। ये सिर्फ रमजान की कोई सुन्नत नहीं है, ये सिर्फ ईद की कोई सुन्नत नहीं है, ये सिर्फ सहरी के वक्त की कोई सुन्नत नहीं है, बल्कि ये तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हिस्सा है और हर मौके पर आप इस्तेमाल करते रहे। अपने सहाबा को कहते रहे, सदका और खैरात जब आपके पास आते थे तो ज्यादा खजूर की शक्ल में ही चीजें होती थी और आप दिया करते थे, उसी चीज को आम करें, लोगों के जहनों में ये बात बैठाएं मेरे भाइयों कि ये खजूर जिसके ऊपर सबका इत्तेफाक है, कोई इख्तिलाफ नहीं इसमें कि खजूर के अंदर बड़ी गिजाइत है और भरपूर गिजाइत, यानी हर तरह की चीज उसके अंदर पाई जाती है जो इंसानी जिस्म को जरूरत है, वो सारी चीजें हैं, वो सब की सब जो है उसमें मौजूद हैं, उसे आम कीजिए। जहां तक हो सके किसी को तोहफा दे रहे खजूर का दे दीजिए। छोटे बच्चों को हम क्या करते हैं, चॉकलेट खरीद के दे देते हैं, दूसरे लोग भी चॉकलेट खरीद करके दे देते हैं,
कुछ गिफ्ट करना हुआ तो मुख्तलिफ चीजें, खजूर का एक डब्बा दे दो। इस कल्चर को आम करो, उसे खजूर दो, उसके घर वालों को दो कि हर घर में खजूर रहना चाहिए। इस चीज को आम करने की जरूरत है। पहले ऐसा था मेरे भाइयों कि हमारे लिए खजूर आसानी से दस्तयाब नहीं थे। मुझे खुद अपने बचपन की बात यह याद है कि एक खजूर के लिए हमें इस बात का इंतजार करना पड़ता था कि हमारे पूरे खानदान में कोई आदमी हज करने जाए तो हज करने वाला अगर कोई आया तो एक दाना खजूर का नसीब हो जाता था, वरना खजूर खाना नसीब नहीं होता। खजूर उतना दस्तयाब नहीं था। आज क्या है, हर जगह हर इलाके में आपको खजूर की दुकानें मिल जाएंगे। आज मदीने के वो खजूर जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाया करते थे, ये दुनिया के हर इलाके में ये खजूर दस्तयाब और सबसे बेहतरीन खजूर है ये दुनिया के। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहां पर आप पैदा हुए उस सरजमीन के ये खजूर, ये तो और जगहों पर भी बहुत पैदावार है उसकी, लेकिन वहां के जो खजूर है उसकी गिजाइत की बात ही मेरे भाइयों अलग है, और उसमें जो अल्लाह ताला ने बरकत और शिफा रखी है वो अलग चीज है। उस जो है कल्चर को आम कीजिए। खजूर दस्तयाब है हर जगह, जो है मुयस्सर है आज के इस दौर में। ये भी अल्लाह हमारे रब का बड़ा करम है ना हमारे ऊपर। कितनी अहम चीज जो पहले आसानी से लोगों को मिलती नहीं थी, अब बड़ी आसानी से हर जगह ये चीज दस्तयाब है, तो ये हमारे रब का हम पर शुक्र बनता है अगर हम शुक्रगुजार बंदे हैं कि हम ये खजूर अपने घरों में रखें। और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस याद रखें कि बैतुल्ला तमरफी ही जिया उन अहलुहु, समझ लो कि वो घर जिस घर में खजूर नहीं उस घर के लोग भूखे हैं। यानी खाना तो खा रहे हैं लेकिन खाने की जो भरपूर गिजायत है वो उन्हें नहीं मिल रही है। इसलिए हर घर में खजूर हो, इस कल्चर को आम करो। यही मेरे भाइयों आज के इस खुतबे का पैगाम है और इसी पर आज का यह खुतबा खत्म करते हैं। अकूलु क़ौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मोमिनीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम व रब्बुल आलमीन।